स्टूडेंट्स वेलकम टू माई चैनल। टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी क्लास फिफ्थ EVS चैप्टर नंबर 2 ऑल टुगेदर। वी हैव ऑलरेडी डन दिस फर्स्ट 2 पेजेस। ओके सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम हियर। ओके सो राइट व्हाट इज मेड फ्रॉम व्हाट। ओके सो यू कैन सी हियर in this, what is this? This is a cot, you can say charpai. So from what material it is made? So you can say that it is made from wood. ये wood से बना हुआ है and जो wood है it comes from tree and we have to maintain the tree, then only we can get many things from tree. Okay, so same way here second item you can see a plate is there, a meal plate, means in that so many different types of food, varieties of food are there. You can see chapati, laddu, dal, vegetables, rice and all these things. So from where you are getting this food? Okay, so you can say that this food we are getting from plants, we are getting from animals, if it is egg, if it is fish, if it is meat. Okay, so all these things we are getting from animals, like milk is also you are getting from cow, buffalo, goat and all those things. Remaining things like grains, cereals, all these things you are getting from plants. Okay, so we have to maintain this thing also, plants also and animals also, fine. Now third item you can see here, you can see here some clothes. Okay, now clothes, from where you are getting clothes? So clothes, again I can say that you are getting this clothes from cotton, wool is there, different types of fabrics are there. Okay, so from where you are getting this cotton, wool, fabric and all those things? So again you can see that we are getting this thing from plants or you are getting wool from animals. Okay, so again we have to maintain both the things. Okay, now we'll move to next page. Just observe this picture very carefully. Okay, now just look carefully this thing. In this, this lady is filling the bags, you can say gunny bags. She is filling the gunny bags. हो सकता है उन्होंने खेती करी होगी और खेती लाइक गेहूँ की या राइस की या किसी चीज़ की भी, और उसमें जो भी उनका फसल उनकी जो पकी है, सो दे आर फिलिंग द गनी बैग्स. नाउ दिस पर्सन, ये जो आदमी है, सॉरी, ओके दिस पर्सन, नाउ व्हाट दिस पर्सन इज डूइंग, he has taken all this gunny bags and he went to the market. Okay, can you see here? He went to the market, okay, for selling this grains, cereals. Okay, now in the third picture you can see this lady, she went to the market and she is purchasing some vegetables from vegetable vendor. In the fourth picture you can see one lady, what she is doing, she is grinding the grains, गेहूँ पीस रही है. और कहाँ पीस रही है? उसके पास एक खुद की हाथ घंटी बोलते हैं, मतलब हाथ वाली चक्की जिसे खुद से घुमाकर गेहूँ वगैरह पीसते हैं. ठीक है, सो नाउ नेक्स्ट, आफ्टर grinding the wheat she got the flour and what she is doing, she is making the dough. वो आटा बांध रही है. Okay, she is making the dough. In the next one she is preparing food, वो खाना बना रही है. So means there are so many different types of work a person is doing, we are doing. Now here is a story. Okay, fine. Now in this story, a young girl Rupal along with all the other children in village wants to go to school. एक लड़की है रूपल,
ठीक है। और वो गांव में जो दूसरे बच्चे हैं, जब वो स्कूल जाते हैं तो उसकी भी इच्छा होती है कि वो भी स्कूल जाए। शी आस्क हर फादर टू सेंड हर टू स्कूल, बट रूपल के नॉट गो टू स्कूल फॉर स्टडी। वो अपने फादर को बोलती है कि मुझे भी स्कूल जाना है, और अपने जब वो फादर को बोलती है, बट वो स्कूल नहीं जा सकती पढ़ने के लिए। सो दे आर सेइंग अस टू थिंक एंड से कि हाउ डू यू गो टू स्कूल, आप स्कूल कैसे जाते हो। सो माइट बी वी आर गोइंग बाई बस, वी आर गोइंग बाई वैन, वी आर गोइंग बाई लाइक मस्ट बी आपके फादर आपको छोड़ते होंगे, मम्मी छोड़ती होगी एक्टिवा पे, लाइक दिस। ओके, हु अमॉन्ग यू डज नॉट गो टू स्कूल एंड वाई। तो आपने कई बार ऑब्जर्व किया होगा कि आपकी सोसाइटी में, नेबर में कोई कोई तो बच्चा ऐसा होगा जो स्कूल नहीं जाता होगा। अब क्यों नहीं जाता होगा? दे आर माइट बी वेरियस रीजन। सो बेस्ड ऑन दैट वी विल स्टडी द स्टोरी ऑफ दिस रूपल, एंड देन आई विल टेल यू। सो जस्ट सी हियर, रूपल यूज टू फील दैट शी शुड गो टू स्कूल, बट शी कुड नॉट बिकॉज शी वॉज नॉट लाइक अदर चिल्ड्रन। रूपल की इच्छा तो होती थी कि वो स्कूल जाए, लेकिन वो नहीं जा सकती थी। क्यों? क्योंकि वो दूसरे बच्चों के जैसे नहीं थी। शी वॉज डिफरेंट, वो दूसरों से अलग थी। नाउ यू कैन सी वेरी इजीली इन दिस पिक्चर दैट शी इज़ डिफरेंट, इजंट इट? ओके, शी कुड नॉट इवन प्ले लाइक अदर चिल्ड्रन फ्रॉम अदर्स। जैसे दूसरे बच्चे खेलते थे वैसे वो लड़की नहीं खेल सकती थी। शी वॉज विलिंग टू गो टू स्कूल एंड वॉज वेरी फॉन्ड ऑफ स्टडिंग, बट वॉट कैन बी डन। उसको बहुत इच्छा होती थी कि वो स्कूल जाए, पढ़ाई करे दूसरे बच्चों के जैसे, लेकिन वो नहीं कर सकती थी। अगेन दे आर आस्किंग अस थिंक एंड से, सो वाई डू यू लाइक गोइंग टू स्कूल, आपको स्कूल जाना क्यों पसंद है? तो हो सकता है हमारा आंसर ये हो कि हमें पढ़ाई करना पसंद है, वी लव टू स्टडी, वी लव टू प्ले, वी लव टू टॉक टू आर विद आर फ्रेंड्स टीचर्स, सो दैट्स वाई वी आर गोइंग टू स्कूल। ओके, वॉट डू यू लाइक इन द स्कूल, आपको स्कूल में क्या पसंद आता है? सो फॉर ईच एंड एवरी चाइल्ड द आंसर विल वेरी। किसी बच्चे को पढ़ाई पसंद है, किसी बच्चे को खेल कूद पसंद है, सो दे आर डिफरेंट आंसर्स। नेक्स्ट, वॉट डू यू डू इफ़ यू कैन नॉट कम टू स्कूल, क्या होगा अगर आप स्कूल नहीं आ पाओगे तो? ठीक है, तो रूपल हैड बीन सफरिंग फ्रॉम पोलियो इन बोथ हर लेग्स सिंस चाइल्डहुड। तो ये जो रूपल है वो बचपन से ही, उसके दोनों पाँव में पोलियो था। नाउ व्हाट इज़ पोलियो? पोलियो आप बोलते हैं दिस इज़ वन काइंड ऑफ लाइक, अगर हम कोई वैक्सीन नहीं लेते हैं, पता है आजकल नाउ वी आर गिविंग वैक्सीन्स। जब बच्चे का बर्थ होता है, फ्रॉम बर्थ इट्सेल्फ वी आर स्टार्टिंग द डिफरेंट टाइप्स ऑफ वैक्सीन्स, ताकि उस बच्चे को आगे चल के तकलीफ ना हो। सो पोलियो इज़ ऑल्सो वन काइंड ऑफ दैट प्रॉब्लम। ओके, एंड इट क्रिएट्स, मतलब ये प्रॉब्लम लेग्स में होती है। ओके, सो उसको पोलियो था, एंड दैट इज़ वाई शी वॉज नॉट एबल टू वॉक प्रॉपरली विथ हर लेग्स। शी कुड नॉट वॉक हैंड, वो चल नहीं पाती थी ढंग से। बट वंस सम ऑर्गेनाइजेशन डोनेटेड हर अ व्हील चेयर, लेकिन जब एक ऑर्गेनाइजेशन ने उसको एक व्हील चेयर डोनेट की, डोनेट का मतलब उसको दान किया, दिया। शी केम टू स्कूल विद द हेल्प ऑफ अ नेबरिंग बॉय। तो वो स्कूल आने लगी, उसके पड़ोस में, उसके नेबर में एक जो लड़का था जो उसी स्कूल में जाता था, तो वो उसकी हेल्प से स्कूल जाने लगी। ओके, नाउ डू यू हेल्प एनी बडी और हाउ? क्या आप किसी को हेल्प करते हो? जस्ट थिंक। ओके, डज एनी वन कम टू स्कूल विथ योर हेल्प? या आपकी मदद से कोई स्कूल में आता है? हु कैन कम टू स्कूल विथ योर हेल्प ओनली? ऐसा कौन है जो आपकी हेल्प से ही स्कूल में आ पाता है? हाउ डू यू हेल्प दोज चिल्ड्रन हु हैव अ फियर टू कम टू स्कूल? आप उन बच्चों को कैसे हेल्प करते हो जिन बच्चों को स्कूल आने में डर लगता है? सो दे आर डिफरेंट आंसर्स। ओके, एवरीबडी वेलकम्ड हर। जब वो स्कूल आई तो उसको हर किसी ने वेलकम किया। रूपल इज़ हैप्पी टुडे, वो आज बहुत खुश थी। हर पेरेंट्स आर हैप्पी टू, उसके पेरेंट्स भी काफ़ी खुश थे। टीचर्स एंड स्टूडेंट्स आर ऑल्सो हैप्पी, जो स्कूल में बच्चे थे, टीचर्स थे, वो सभी के सभी बहुत खुश थे। नाउ अगेन थिंक एंड से, वाई बाई हुज़ हेल्प कुड रूपल रीच टू स्कूल?
तो किसकी हेल्प से रूपल स्कूल गई? तो उसके नेबर में, उसके पड़ोस में एक जो एक लड़का रहता था, उसकी वजह से वो स्कूल आ सकी। व्हाट डिड रूपल सी वेल कमिंग टू स्कूल? तो स्कूल आते आते उसने क्या देखा? तो आप इसमें बोल सकते हो कि स्कूल आते आते उसने जो ग्रीनरी है, जो रोड है, जो ब्रिजेस हैं, उसने ये सब देखा होगा जो उसने कभी देखा ही नहीं था, बिकॉज शी वॉज एवरी टाइम इन द होम इट्सेल्फ। ओके, शी नेवर वेंट आउटसाइड। नाउ नेक्स्ट, रूपल स्टडीज अलॉन्ग विद ऑल द चिल्ड्रन, टेल स्टोरीज, सिंग्स सॉन्ग्स, आंसर द क्वेश्चन इन द क्लास रूम, एवरीबडी हेल्प्स रूपल। तो रूपल देखो यहाँ पे सारे काम कर रही है, वो क्लास में बैठ के सभी बच्चों के साथ पढ़ाई भी कर रही है, स्टोरी कहानियाँ भी बोलती है, अच्छे गाने भी गा रही है, टीचर कोई क्वेश्चंस पूछता है तो उसके आंसर भी दे रही है, और हर कोई रूपल को हेल्प करता है। ओके, सो हु ऑल माइट हैव हेल्प रूपल? तो रूपल को किस किसने हेल्प करी? तो आप बोल सकते हो द टीचर्स ने हेल्प करी, उसके जो क्लासमेट्स थे उसने हेल्प करी। ओके, इन विच वर्क्स ऑफ द स्कूल डज रूपल नीड हेल्प? स्कूल में कौन से कामों में रूपल को हेल्प की ज़रूरत होगी? सो यू कैन से दैट इफ़ शी इज़ गोइंग टू द प्ले ग्राउंड और इफ़ शी इज़ गोइंग टू वॉशरूम, दैट एट दैट टाइम शी नीड्स हेल्प। हुम डू यू कम टू स्कूल विथ? आप किसके साथ स्कूल आते हो? सो आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट यू आर कमिंग स्कूल, यू आर गोइंग टू स्कूल बाय वैन, बस, और माइट बी विथ योर पेरेंट्स। ओके, सो टुडे विल आई विल टीच यू टिल हियर ओनली। ओके, टिल हियर ओनली, एंड इन आवर नेक्स्ट वीडियो विल स्टार्ट विथ स्टोरी। ओके, थैंक यू।